आज की कहानी है सारस और केकड़ा। एक तालाब में एक बूढ़ा सारस रहता था। वह इतना बूढ़ा हो गया था कि अपने खाने के लिए शिकार भी नहीं कर सकता था। एक दिन वह रोता हुआ चट्टान पर खड़ा था। तभी एक केकड़ा उसके पास आकर बोला, चचा, आप इतने दुखी क्यों हैं? किनारे पर अकेले खड़े आंसू बहा रहे हैं। चालाक सारस ने मौके से लाभ उठाने का इरादा किया। उसने उत्तर दिया, मैं इस समय पिछले वर्षों में मछलियों को खाने के अपने पापों के लिए पछतावा कर रहा हूं। केकड़े को अचंभा हुआ। उसने कहा, आपने ऐसा क्यों सोचा? सारस ने उत्तर दिया, मैंने सुना है कि इन मछलियों का भविष्य दुख से भरा है। यह कहा गया है कि आने वाले सालों में वर्षा नहीं होगी और सारे तालाब सूख जाएंगे। इसलिए आज जिन मछलियों को हम देख रहे हैं वे सब एक एक करके मर जाएंगी। केकड़े ने इसका हल पूछा और सारस ने एक एक करके सब मछलियों को एक बड़े तालाब में ले जाने का सुझाव दिया। जैसे ही सारस को आशा थी, केकड़े ने तालाब में रहने वाली मछलियों को यह समाचार जा सुनाया। भोली भाली मछलियों ने सारस की बात पर विश्वास कर लिया और वह प्रत्येक दिन अपनी चोंच में भरकर एक मछली ले जाने लगा। उस पर विश्वास करने वाली मछली को थोड़ी दूर ले जाकर वह चट्टान पर पटक कर मार देता और खा जाता। दिन बीतते गए, सारस एक के बाद एक करके मछलियों को खाता रहा। एक दिन केकड़े की बारी आई। केकड़ा अपनी बारी का बेचैनी से इंतजार कर रहा था। उसने सारस से कहा, चचा, उस नए तालाब के जल में जाकर तैरने की अब मेरी बारी है। सारस केकड़े को अपनी पीठ पर बैठाकर कुछ दूर ले गया, जैसे ही वह हमेशा किया करता था। जल्दी ही केकड़े ने कुछ दूरी पर पड़ी मछलियों की हड्डियों के ढेर को देखा। वह फौरन ही समझ गया कि अब तक सारस क्या करता रहा है। उसने सारस से कहा, चचा, मैं चारों ओर बिखरी हुई हड्डियां देख रहा हूं, ऐसा क्यों? सारस ने जवाब दिया, मुझ पर विश्वास करके तुमने मूर्खता की। अब तुम भी इसी तरह मरोगे जिस तरह तुम्हारी दोस्त मछलियां मरी हैं। केकड़े ने फौरन जवाब दिया, अच्छा ऐसा है। इससे पहले कि सारस कुछ करे, उसने सारस की गर्दन काट कर उसको मार दिया। इसके बाद वह उसकी गर्दन लेकर वापस तालाब की ओर गया और जहां दूसरी मछलियां सारस के लौटने का इंतजार कर रही थीं, उसने मछलियों से कहा, हमने सीखा है कि अब से हम कभी जल्दी ही किसी पर विश्वास नहीं करेंगे। अपने प्राण बचाने वाले केकड़े के काम से शेष मछलियां बहुत खुश हुई और वो सब मिलजुल कर खुशी खुशी तालाब में रहने लगे। धन्यवाद।